गौतम जी, कहाँ हैं जी आप? बोले थे कि शाम में कॉल करेंगे, बट अभी तक ना कॉल ना मैसेज किए हो और रात के 10 बज गया है। गौतम जी, पता नहीं कौन से ख्यालों में डूबे रहते हो आप। कभी मुझे भी याद कर लिया करो मेरी जान। पता है ना, आपके बगैर ना सुबह ना शाम होता है मेरा। फिर भी एक आप हो कि ना कॉल ना मैसेज, लगता है कि मुझे भूल ही गए हो एकदम से। इतना क्या इम्पोर्टेंट हो